أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير صدق الله العلي العظيم صلى الله عليك يا رسول الله أحسن الله لك العزاء في أخيك علي أمير المؤمنين صلى الله عليك يا أمير المؤمنين آج روز ضربت ہے سر مبارک امیر المومنین شگافتہ ہے اور خانہ امیر المومنین میں قیامت برپا ہے لیکن امام اسے کہتے ہیں ولی برحق اسے کہتے ہیں روایات میں ہے جب لوگ امیر المومنین علیہ الصلاۃ والسلام سے ملاقات کے لیے آ رہے تھے اس وقت بھی امام فرما رہے تھے سلونی سلونی قبل ان تفقدونی مجھ سے پوچھ لو جو پوچھنا چاہو قبل اس کے کہ مجھے کھو دو قبل اس کے کہ میں تمہیں درمیان نہ رہوں اس موقع پر ذرا غور فرمائیے ہاں یہ ضرور ہے کہ ایک فقرہ وہاں پر آپ نے اور ارشاد فرمایا کہ اپنے سوالات کو مختصر بیان کرنا اپنے امام کی حالت پر نظر رکھنا پوچھ لو قبل اس کے کہ میں تمہارے درمیان نہ رہوں بس اپنے سوالات کو مختصر رکھنا اور اپنے امام کی تکلیف کا احساس کرنا یہ روایتیں اور اس قبیل کی نہ جانے کتنی روایتیں مستند معتبر کتابوں میں معتبر اور صحیح سندوں کے ساتھ موجود ہیں ضرورت ہے کہ ہم ان روایات پر غور کریں آیات پر غور کریں اور جیسا کہ کل میں نے عرض کیا تھا معرفت ائمہ اطہار علیہ الصلاۃ والسلام کے بنیادی مصادر بنیادی مآخذ بنیادی سورسز بنیادی منابع بہت ہیں لیکن بنیادی طور پر چار ہیں خود قرآن کریم
احادیث صحیحہ، وہ حدیثیں جن میں حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے اور ائمہ اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام نے عوام الناس سے خطاب فرمایا ہے، علی حسب مراتبہم وعلی حسب عقولہم، جو جس منزلت کا تھا، جس پیمانے کا تھا، اس سے خطاب کیا ہے. اور دوسرا ذخیرہ وہ ہے جس میں دعائیں ہیں، جہاں معصومین علیہم الصلاۃ والسلام حضرت حق سبحانہ و تعالیٰ سے محو گفتگو نظر آتے ہیں. البتہ وہاں بھی دو مراتب ہیں، کچھ دعائیں وہ ہیں جو صرف عامۃ الناس کو یا بعض خواص کو تعلیم فرمانے کے لیے ارشاد فرمائی گئی ہیں، کچھ دعائیں وہ ہیں سکھائی ہیں ہمیں اور آپ کو، کچھ دعائیں وہ ہیں جو گفتگو ہے اللہ کے ان معصوم بندوں کی حق سبحانہ و تعالیٰ سے. اور چوتھا منبع وہ ہے کہ جو میں نے عرض کیا زیارات ہیں، حق ضائع نہ ہو. کل میں نے مزار شیخ مفید کا تذکرہ کیا، مزار ابو عبداللہ محمد ابن جعفر مشہدی کا تذکرہ کیا. یہ دونوں کتابیں المزار الصغیر اور المزار الکبیر کے نام سے مشہور ہیں، معروف ہیں. لیکن ایک اور کتاب اسی ضمن میں بہت بنیادی اہمیت رکھتی ہے، اور وہ ہے کتاب کامل الزیارات. اور پھر مختلف مجموعوں میں، وسائل الشیعہ میں اور بحار میں کتاب مزار بحار، اور علامہ عبداللہ ابن نور اللہ بحرانی کی عوالم کی جلد مزار وغیرہ، بہت سی پھر کتابیں. دیکھیے یہ ایام، یہ اوضاع راہنہ، یہ جو اس وقت ایام گزر رہے ہیں پوری دنیا میں، میں عرض کر چکا ہوں کسی تقریر میں، اور اب ہر ایک کو یہ احساس ہو رہا ہے کہ ہم آخری زمانے میں قدم رکھ چکے ہیں. یعنی یہ جو دور زمان ہے، اس کے آخری مقطع میں ہم قدم رکھ چکے ہیں. یہ وبا، یہ پینڈیمک، اور اس کے بعد آنے والی وبائیں، اور سیاسی صورتحال اور اقتصادی صورتحال، یہ سب اشارہ کر رہی ہیں. اور جو علماء ہیں مختلف علوم و فنون کے زاویے سے، تقریباً ان تمام علماء کا یہ بیان ہے کہ آخری زمانے میں ہم قدم رکھ چکے ہیں. اس اعتبار سے بھی اس وقت زیادہ سے زیادہ ضرورت ہے کہ تذکرہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام کیا جائے. صلوات پر محمد و آل محمد. اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. ہم امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی پہچان اگر کھو دیں گے تو مہدی کو کیا پہچانیں گے؟ کیسے پہچانیں گے؟ کس طرح شناخت ہوگی؟ وہ الگ ایک بات ہے ظاہری اعتبار سے کہ جب تشریف لائیں گے، روایات میں بھی ہے کہ خدا داد وہ نورانیت ہوگی، وہ نور ہوگا روح مبارک پر کہ لوگ پہچان لیں گے. لیکن پھر بھی پہچاننے کے لیے، اور پہچاننے کا حق ادا کرنے کے لیے، معرفت اور یقین شرط ہے. روح مبارک مصطفیٰ پر نور نہیں تھا؟ خدا کی قسم. مگر برسہ برس سے انتظار کرنے والے جب حضور نے نبوت کا اعلان کر دیا
तो किस तरह बरगश्ता हो गए? यानी बहुत से यहूद मुख्तलिफ जगहों से हिजरत करके मक्के और मदीने में आकर आबाद हो गए थे कि आखिरी नबी आने वाले हैं। इंतज़ार की कैफियत थी, इंतज़ार की कैफियत थी, इंतज़ार की कैफियत थी कि आखिरी नबी आएंगे। उनकी किताबों में, उनके सहीफ़ों में है आखिरी नबी आएंगे। लेकिन जब आखिरी नबी आ गए, नूरानियत थी, जाहो जलाल नबूवत के साथ आपका तुलू हुआ, जहूर हुआ, विलादत हुई, फरोग हुआ नूर दरख्शान ख़त्म नबूवत का। मगर जो मारिफत और यकीन रखते थे और सच्चे दिल से जो याए हक थे, हक के मुतलाशी थे, उन्होंने कलिमा पढ़ा, बयात की, साथ दिया, जाने सारी की। लेकिन जिनके पास मारिफत नहीं थी, शुकूक व शुभात थे, वसवसे थे शैतानी और नफसानी, और जिनके अहदाफ सियासी थे, जिनके अहदाफ सियासी थे, दीन को सिर्फ सियासत न बनने दीजिए, दीन दीन रहता है तो अली की शक्ल में फरोग पाता है, दीन सियासत बन जाता है तो बागी शाम वजूद में आता है। दीन को सियासत न बनाइए। दीन में सियासी अहकाम भी हैं, मगर कुल दीन सियासत नहीं है। तो एक तो ये जहत है कि इस वक्त हर वक्त से ज़्यादा, हर पिछले दौर से ज़्यादा इस वक्त ज़िक्र अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम की ज़रूरत है। ज़रूरत है, मैं अर्ज़ कर रहा हूँ। सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वाली वसल्लम पर तो इत्तेफाक है, इख्तिलाफ़ किस पर है? अमीरुल मोमिनीन पर इख्तिलाफ है, मसले इमामत पर इख्तिलाफ है। और ये इख्तिलाफ गलत सोचते हैं वो जो समझते हैं सियासी इख्तिलाफ है, जौहरी इख्तिलाफ है, दीनी इख्तिलाफ है, कुरानी इख्तिलाफ है। अम्र इमामत और अम्र विलायत, विलायत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि सलातु वस्सलाम। ज़्यादा से ज़्यादा इसकी मारिफत हासिल करने की ज़रूरत है और दर्जा यकीन तक पहुँचने की ज़रूरत है। और एक बात और है, इसलिए भी ज़रूरत है कि तारीख़ में अली से ज़्यादा मज़लूम कोई शख्सियत भी नहीं है। खुदा की कसम, लोग अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उनकी शजाअत के हवाले से याद रखते हैं, उनके मुअज्जज़ात के हवाले से याद रखते हैं, मगर हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम तारीख की मज़लूम तरीन शख्सियत हैं। और बस यूँ तो देखिए, कोई भी नुक्ता ज़िक्र करूँ तो फिर उसकी वजाहत के लिए बयान चाहिए, घंटा डेढ़ घंटा बयान कम से कम। लेकिन ये इशारात होते हैं एक एक जुमले में, मैं सिर्फ़ एक हवाला देकर आगे बढ़ जाऊँगा। इसी सूरह मुबारक हज में, जिसकी इस आयत को मैंने सरनामे कलाम करार दिया है, एक और आयत है जहाँ है कि हादान खस्मान इख्तसमू फी रब्बिहिम। इस फ़िक्रे के ज़ैल में, सूरह हज की इस आयत के इस फ़िक्रे के ज़ैल में, किताब सहीह बुखारी उसकी किताब उत तफसीर में
سورہ حج کی اس آیت کے ضمن میں ایک عجیب و غریب حدیث ہے اور بہت دقیق حوالہ جن حضرات کو چاہیے ہو تو عرض کر دیا میں نے کہ صحیح بخاری کتاب التفسیر سورہ حج اور حدیث کا نمبر ہے 4467 4467. یہ قیس ابن عباد کہتے ہیں کہ امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ظاہر ہے کہ اس متن میں امیر المومنین اور علیہ الصلاۃ والسلام نہیں ہے, اس میں قیس ابن عباد کہتے ہیں کہ قال علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ. اب یہ بھی نہیں معلوم کہ رضی اللہ تعالی عنہ کاتب کی کارستانی ہے یا کس کی ہے, تابع کی ہے, چونکہ خود امام بخاری نے بہت سی جگہوں پر حضرت علی کو علیہ السلام لکھا ہے. یہ خیال رہے کہ بہت سے علماء اہل سنت اور سلفی علماء ماضی میں بھی اور حال میں بھی حضرت علی کو علیہ السلام لکھتے رہے ہیں, تو یہ کوئی مسلکی فرق نہیں ہے. کہتے ہیں کہ یہ آیت میں کہا گیا ہے نا کہ روز قیامت دو متخاصم, دو اختلاف رکھنے والے پروردگار کے محضر میں پیش ہوں گے. تو امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں انا اول من یجثو بین یدی الرحمن یوم القیامہ, انا اول من یجثو للخصومہ بین یدی الرحمن یوم القیامہ, میں پہلا شخص ہوں گا جو روز قیامت رحمان کی بارگاہ میں اپنی مظلومیت لے کے کھڑا ہو جاؤں گا, میں پہلا شخص ہوں گا. یہ صحیح بخاری میں ہے. اگر امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام روز قیامت روز آخرت پہلے شخص ہوں گے جو کھڑے ہوں گے حق سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے اپنی فریاد لے کر, تو اس کے کیا معنی ہے کہ اس تاریخ میں مظلوم ترین شخص علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اور ہمارے یہاں ظاہر سیاق و سباق میں بہت بحثوں کی گنجائش ہے, ضرورت ہے, آیت سے لے کے روایت تک, روایت سے لے کے آیت تک, اور پھر اس کے شراح نے اپنے اپنے طور پہ جو تشریحیں کی اور نقطۂ نظر پیش کیا, وہ سب بحثیں الگ ہیں. جب صرف اگر صرف اسی ایک صحیح بخاری کی اس روایت کی روشنی میں اور سورہ حج کی اس آیت کی روشنی میں تمام سیرت امیر المومنین اور تاریخ اسلام کا احاطہ کر کے کوئی گفتگو کرے تو ایک زخیم جلد کتاب لکھی جا سکتی ہے, جس کے لکھنے کی ضرورت ہے اور دل میں نیت بھی ہے. آپ حضرات بھی دعا فرمائیں, خدا کرے کہ شاید میرے قلم سے یہ کتاب وجود میں آ جائے. تو دو باتیں عرض کی میں نے, ایک تو یہ کہ تاریخ اسلام کی بطور خاص مظلوم ترین شخصیت علی ابن ابی طالب علیہ السلام, دوسری کہ یہ دور وہ ہے, یہ عہد وہ ہے, یہ جو شب و روز گزر رہے ہیں اس میں علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا تذکرہ زیادہ سے زیادہ کرنے کی ضرورت ہے. یہ تذکرہ کیا جائے تو کس حوالے سے؟ عرض کیا میں نے, قرآن آپ کے سامنے, احادیث صحیحہ آپ کے سامنے, دعاؤں کا مجموعہ آپ کے سامنے, زیارات آپ کے سامنے. زیارات پہ کیوں میں توجہ زیادہ دے رہا ہوں؟ اس ظاہر ہے کہ ہر موقع پہ کسی ایک ہی عنوان کو اٹھایا جا سکتا ہے, تمام باتوں کو ایک ساتھ تو نہیں بیان کیا جا سکتا. یہی زیارت امین اللہ کل بھی میں نے عرض کیا تھا, زیارت مبارکہ امین اللہ از اعتبار سند, از لحاظ سند معتبر ترین زیارت سمجھی جاتی ہے, اور اس کی شرحیں علامہ مجلسی نے اور دوسرے علماء نے اپنی اپنی کتابوں میں تعلیقات اور حواشی کی شکل میں تو کی ہیں, لیکن حضرت آیت اللہ العظمہ امام انقلاب اسلامی امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ
उनके शागिर्दों में, उनके मुअतमदीन ख़ास में, उनके दफ्तर में एक बुज़ुर्गवार थे, ख़ुद जलीलुल क़द्र आलिम थे, अल्लामा सैयद हाशिम रसूली महल्लाती। उन्होंने बतौर ख़ास इस ज़ियारत की एक जिल्द किताब की शक्ल में शरह अलग लिखी है। अच्छी शरह है, उम्दा शरह है, लेकिन चूंकि उनका ज़ौक़ तारीख़ी था, हिस्ट्री पर ज़्यादा काम किया था उन्होंने, तारीख़ इस्लाम भी उनकी किताब मशहूर व मारूफ है, तो जो कलामी बहसें हैं इसमें, इस ज़ियारत में, उसकी तरफ उन्होंने तवज्जो कम फरमाई। ये नहीं कह रहा हूँ कि बिल्कुल नहीं की, लेकिन बहुत कम फरमाई, बहुत कम, बहुत तिशना रह गई वो तफसीर, वो तशरीह, वो शरह, वो किताब। इशारा भी मैं इस वक्त भी इशारा ही अर्ज़ करूँगा कि ज़ियारत अमीनुल्लाह शुरू होती है अस्सलामु अलैका या अमीनुल्लाह फ़ी अर्दिही व हुज्जतहु अला इबादिही। ये क्या फ़िक्रे इसलिए सिखाए गए हैं कि बस एक तशरीफ़ात है, एक रस्म है, एक प्रोटोकॉल है कि आप जाइए तो इन अल्फाज में सलाम कीजिए? सिखाई किसने और ख़ुद अदा किसने किया है? हमारे और आपके नुक्ते नज़र से तो इमाम मासूम हुज्जत खुदा और तमाम आलम इस्लाम हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की आज़मत का कलमा पढ़ता है, तमाम आलम इस्लाम, चाहे वो किताब सफ़तुस सफ़ा, इब्न जौज़ी की हो या और जितनी भी किताबें हैं। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम तशरीफ़ ला रहे अपने जद की कब्र मुबारक पर और खड़े होकर कहते हैं अस्सलामु अलैका या अमीन अल्लाह फ़ी अर्दिही व हुज्जतहु अला इबादिही, सलाम हो उस पर जो अल्लाह का अमीन है उसकी ज़मीन पर और उसकी हुज्जत है उसके बंदों पर। ये सादा सा तर्जमा करके गुजर जाने से हक अदा हो जाएगा? आप महसूस करते हैं किस एतबार से अमीन है अमीरुल मोमिनीन, अमीनुल्लाह, अल्लाह के अमानतदार किस एतबार से? क्या यहाँ पर वो आयत आपके जहन में नहीं आती है जो सूरह मुबारक अहज़ाब में है, जहाँ कहा गया है कि इन्ना अरदनल अमानत अला समावाते वल अर्द वल जिबाल फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़ना मिनहा व हमलहा अल इंसान इन्नहु काना ज़लूमन जहूला। हक सुबहानहु व तआला का ऐलान है कि हमने एक अमानत, एक अमानत, अपनी अज़ीम अमानत आसमानों के सामने पेश की, ज़मीन के सामने पेश की, पहाड़ों के सामने पेश की, इन सब ने उस अमानत का बार उठाने से इनकार किया, लरस गए, कांप गए, पीछे हट गए। वह हमल हल इंसान, और उस बार अमानत को इंसान ने उठा लिया। कौन सी अजीम अमानत है ये? रिवायतों में और मुफस्सरीन के दरमियान मुख्तलिफ अक़वाल मौजूद हैं, लेकिन उनमें से एक कौल मुहकम मुस्तहकम मुबरहन कौल ये है, दलील व बुरहान से साबित कौल ये है कि इससे मुराद विलायत अमीर विलायत भी है, विलायत, विलायत इलाहिया। ये विलायत इलाहिया थी जिसके हामिल अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम थे, और इस एतबार से कहा जा रहा है अस्सलामु अलैका या अमीन अल्लाह फी अर्दे। सिर्फ एक जजीरे, जजीरा नुमा अरब के लिए नहीं, सल्तनत इस्लामी के लिए नहीं, अरबों के लिए नहीं, सिर्फ शीयों के लिए नहीं, सिर्फ मुसलमानों के लिए नहीं, अमीन अल्लाह फी अर्द। और इस अर्द से भी जब अर्द, अर्द की
की इजाफत हक सुबहानहु व तआला की तरफ होगी, तो फिर ज़ाहरी तफसीर से लेके बातनी तफसीर तक और उरफा की तफसीर तक जाके पूछे कि इस अर्ज़ की वसअत कौन सी है, कितनी है और मुराद क्या है इससे। अर्ज़ खुदा पर अमानतदार खुदा अली इब्न अबी तालिब है। एक सलावत पढ़ दीजिए। दूसरा फ़िक्रा वहुज्जतहु अला इबादे, और उसके तमाम बंदों पर हुज्जत है खुदा की। अली हुज्जत खुदा है। हुज्जत खुदा होने के मानी कौन मुअय्यन करेगा? मुअर्रिख। हुज्जत खुदा होने के मानी कौन मुअय्यन करेगा? लुगवी। हुज्जत खुदा होने के मानी कौन मुअय्यन करेगा? शायर अदीब। हुज्जत खुदा है। कुरान से पूछिए कि हुज्जत खुदा क्या होता है, या रसूल से पूछिए कि हुज्जत खुदा क्या होता है। और हुज्जत खुदा होने के कलामी और इरफानी, सिर्फ कलामी हद तक महदूद न रहे, कलामी और इरफानी जिहात और जवानिब कितने हैं, कितनी वसअतें हैं इस बहस में। हाँ, ये ज़रूर है कि ये दोनों बहसें अमीनुल्लाह होने की हैसियत से, हुज्जतुल्लाह होने की हैसियत से बहुत वसी हैं। अगर आप किसी एतबार से सिर्फ तारीखी हदूद तक महदूद रहकर गुफ्तगू करना चाहते हैं, तो तारीख इस्लाम की रोशनी में वो दूसरा फ़िक्रा सलामु अलैका या अमीर अल्मुमिनीन, सलामु अलैका या अमीन अल्लाह फी अर्दही وحجته على عباده السلام عليك يا امير المؤمنين। उसके बाद क्या है? اشهد الله اكبر। بس यहां اشهد انك جاهدت في الله حق جهاده। मैं गवाही देता हूं कि आपने अल्लाह की राह में वो जिहाद किया है कि जिहाद का हक अदा कर दिया। मालूम होता है या नहीं कि ये जब फ़िक्रा इमाम ने फरमाया है तो आपके सामने सूरह मुबारक हज की 78वीं आयत भी थी, जिसका आगाज़ है वजाहिदू फिल्लाह हक जिहाद। क्या है आयत में? वजाहिदू फिल्लाह हक जिहाद, जिहाद करो अल्लाह की राह में ऐसा जिहाद के जिहाद का हक अदा हो जाए। ये कुरान कह रहा है और गवाही दे रहे हैं कौन? इमाम ज़ैनुल आबिदीन गवाही दे रहे हैं। अशहद अन्नक जाहदत फिल्लाह हक जिहाद, मैं गवाही देता हूं कि आपने अल्लाह की राह में वो जिहाद किया है कि जिहाद का हक अदा कर दिया। अब बस अगर यहीं पे ठहर कर गुफ्तगू की जाए और हजरत अली के जिहाद गिनाए जाएं तो एक घंटे की गुफ्तगू काफ़ी तो नहीं है ना, बल्कि एक अशरा काफ़ी नहीं है। कितने जिहाद हैं और किस किस अंदाज से जिहाद हैं और किस किस मैदान में जिहाद हैं। अली का जिहाद सिर्फ तलवार से वाबस्ता नहीं है, बचपन से यानी बड़े बड़ों के होते हुए यौमुद्दार रोज़े दावत ज़ुलआशीरा अली का खड़ा खड़ा होकर ये कहना कि या रसूलल्लाह मैं हूँ जो आपके साथ दूंगा, मैं आपके हाथ पे बयात करता हूँ, मैं आपकी तस्दीक करता हूँ। जहाँ दहकते हुए अंगारों की तरह आँखें नज़र आ रही थी काफिरों की, मुशरिकों की, हासिदों की, बूढ़ों की, बुजुर्गों की, वहाँ अली का खड़ा हो के नुसरत पैगम्बर का अहद करना जिहाद है। फिर मक्के में मुसलसल साथ देते रहना, हर सांस अली की जिहाद है, हर रोज अली का जिहाद है, हर शब अली की जिहाद है। नारे हैदरी, सलावत पर मुहम्मद व आले मुहम्मद। और यही नहीं, शब हिजरत बिस्तर पैगंबर पर सोना,
राहत का सोना था। सुभान अल्लाह। आम नुक्ते नज़र से देखिए तो शब हिजरत अली इब्न अबी तालिब का सोना भी जिहाद है, और वो जिहाद है कि जिहाद का हक अदा कर दिया, खुदा की कसम, वो जिहाद है कि जिहाद का हक अदा कर दिया। तो ये तमाम बहसें तारीखी होने के साथ साथ हर बहस में कलामी दलालत भी है और इरफानी जिहाद भी हैं। अब गौर फरमा रहे हैं आप, जो मैंने अर्ज किया था कि बतौर ख़ास इमामत और इमामत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम, यानी इमामत खासा से मुतालिक तमाम इल्म कलाम शीई का खुलासा इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की इन दो सत्रों या तीन सत्रों में मौजूद है। कोई शर्ह करता चला जाए, डूबता चला जाए और हक अदा करता चला जाए। अशहदु अन्नका जाहदत फिल्लाह हक जिहादे, उसके बाद क्या है, वह अमिलता बे किताब व तबाता सुनाना नबी ही, और हम गवाही देते हैं कि आपने किताब खुदा पे अमल किया। वह अमिलता बे किताब व तबाता सुनाना नबी और अल्लाह के नबी की सुन्नतों पर एक एक करके आपने अमल किया। हाँ, ये तर्जमा याद रखिएगा कि वत्तबाता में बहुत कुछ पोशीदा है। वत्तबाता सुनना नबी, ये कब तक, सल्लल्लाहु अलैहि वाले हत्ता दाक अल्लाहु इला जवारे, यहाँ तक के अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपको अपने जवार में दावत दी। फ़क़बदका इलैहि बिख्तियारे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। अभी मुझ में सकत नहीं है कि मैं इसकी शरह करूँ, और वरना गुफ्तगू फ़ज़ाइल से मसाइब में दाखिल हो जाएगी। आखिरी फ़िक्रा है, वअल्ज़मा अअदाअका अलहुज्जता, और अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आपके दुश्मनों पर आपकी हुज्जत तमाम की, मुलज़िम बना दिया उन्हें, मुल्तज़िम बना दिया, मुलज़िम बना दिया, एक हुज्जत क़ातिआ उनके सामने कायम कर दी। मा मा लक मिनल हुजजिल बालिगते अला जमीअ खल्क़े, उन तमाम हुज्जतों के साथ के जो पहले से आपकी शान में, आपके हक में, आपकी हुज्जतें या खुदा की हुज्जतें आपके ज़रिए से तमाम खल्क खुदा पर कायम थीं, उनमें एक हुज्जत का इजाफा हुआ है आपके कत्ल और आपकी वफात और आपकी शहादत के ज़रिए से। ये मतन जो मफातीह में है, इसमें बस यही है कि वालज़मा अदाअकल हुज्जत मअमालका मिनल हुजजिल बालिगति अला जमीअ खल्क़े, लेकिन इसी ज़ियारत का वो मतन जो कामिलुल ज़ियारात में है, उसमें यहाँ फ़िक्रा है एक कि वालज़मा अदाअकल हुज्जत फ़ी कत्लेक, आपके कत्ल होने में भी एक हुज्जत पोशीदा है। गालिबन यही फ़िक्रा है, बहरहाल कत्ल की सराहत वहाँ मौजूद है कि इमाम की शहादत में, इमाम के कत्ल होने में एक हुज्जत कायम हुई है। ये मकामात ज़ियारत के बहुत अहम हैं। और फिर मामा लक मिनल हुजजिल बालिगा अला जमीअ खल्क़े, तमाम खल्क खुदा पर, जो लोग विलायत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम को महदूद करते हैं, मैंने कल एक जुमला अर्ज़ किया था कि इमामत अइम्मे अथार और इमामत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कुरान मजीद में एक दो नहीं, बिखरी हुई हैं कुरान में, अहादीस में, और तारीख में। लेकिन विलायत के ज़िम्न में, और वो भी विलायत मुतलका और विलायत तकवीनिया, ख्याल रहे विलायत तकवीनिया का कलिमा इस्तेमाल कर रहा हूँ,
आप कहेंगे विलायत तकमीनिया का की इस्तलाह पहले नहीं थी, बाद के फुला और फुला की ईजाद है। मैं फुला और फुला को नहीं जानता हूँ, मैं हूँ और कुरान, मैं हूँ और रिवायात, मैं हूँ और अहादीस। मैं अपना मुताला अर्ज कर रहा हूँ, इस बाब में मुकल्लिद नहीं हूँ। दलायल की जस्तजू हो खादिम हाजिर है, मगर दलायल उस तरह तलब करें जैसे दलायल तलब किए जाते हैं। हर गुफ्तगू का एक अदब होता है, हर गुफ्तगू की एक तहजीब होती है, हर गुफ्तगू का एक दायरा होता है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की और अइम्मे अथार की, खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, शान विलायत कुरान मजीद में जगह जगह इस्तिंबात मुमकिन है, बशर्ते के इंसान उस नीयत से, उस इरादे से, उस कद से, जस्तजू से मुताला करे कुरान मजीद का। बहसें बहुत हैं और वक्त तेजी से गुजरता जा रहा है। विलायत तकवीनिया, विलायत तकवीनिया की दलीलें कुरान मजीद में बहुत हैं, कुरान मजीद में हैं, और फिर इरफानी मबानी और वो कलामी मबानी के जो कलाम अहले बैत से मुस्तम्बत हैं, न के दूसरों से, वो कलामी मबानी जो कलाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वाले वसल्लम और कलाम इमाम अमीरुल मोमिनीन, कलाम इमाम हसन, कलाम इमाम हुसैन, कलाम इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम बाकिर अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम सादिक अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम मूसल काज़िम अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम जवाद अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, कलाम इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम, वो ज़ियारत जामिया कबीरा जो इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम से मनकूल है, ये मतन क्या किसी गैर मासूम की तालीफ है? ये अज़ीम शान मतन क्या किसी गैर मासूम की तालीफ है? ये दुआओं के फकरे क्या कोई गैर मासूम सोच भी सकता है इस तरह से? यहां तामुक की जरूरत है। गुफ्तगू को समेट के इशारात में आगे बढ़ जाऊं, अगर इसी मकाम पर जाहिर है कि जज्बात होते हैं और ये तारीखें भी वो होती हैं कि जो एक खास जज्बे को बेदार करती हैं। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, अब्द हैं, अब्द अब्द खुदा हैं, मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब्द हैं, अब्द खुदा हैं, मगर वो अब्द हैं जो हमारे और आपके जैसे थोड़ी हैं। बाकी इबादुल्लाह और खल्क खुदा के बराबर हैं, उन जैसे हैं। यहाँ पे ठहर के कल गुफ्तगू चाहा था कि पूरी हो जाए, नहीं हो पाई, आज भी पूरी नहीं हो पाएगी, लेकिन एक फकरा अर्ज करूँ। ये लफ्ज़ अब्द आबदा या आबोदो, आबोदा या आबोदो, आबिदा आबदा, आबोदा आबिदा, तीनों तरह से आता है, तीनों के मानी अलग अलग हैं। आबोदा उसके लिए आता है जो अबन अन जद्दैन, बिकने वाला गुलाम हो। आबदा यानी बंदगी करने वाला भी, गुलाम खादिम। इससे जो मसादिर आते हैं वो एक दो नहीं है, माशाल्लाह 6-7 मसादिर हैं। तो एक है अब्दियत,
एक है उबूदियत, एक है उबूदत। इन तीन पर सिर्फ आज गुफ्तगू करने, एक है अब्दियत, एक है उबूदियत और एक है उबूदा। अल उबूदिया और अल उबूदा और अल अब्दिया। अब्दियत कौन सा मकाम है? अगरचे हर शख्स का अब्दियत के मकाम तक भी बुलंद हो जाना आसान नहीं है, अब्दियत के अपने मरातिब हैं, उधर तौहीद के मरातिब हैं और इधर अब्दियत के मरातिब हैं। अब्दियत के मरतबे उला तक भी पहुंचना बड़े फख्र की बात होती है आम इंसानों के लिए, याद रखिएगा। हम जैसे आम इंसानों के लिए अब्दियत के मरतबे उला तक पहुंचना, और अब्दियत की एक तारीफ़ ये, बस अब तेज़ी से गुज़र जाऊँ, अब्दियत की एक तारीफ़ ये है कि ये जो फ़राइज़ और वाजिबात और सुनन और अहकाम हैं इनकी पाबंदी करना अब्दियत है, नमाज पढ़ना अब्दियत है, रोज़ा रखना अब्दियत है, हज को जाना अब्दियत है। पूरी ज़िंदगी में एक जिहत अर्ज़ कर रहा हूँ, एक जिहत, फिर अर्ज़ करूँगा, वक्त में गुंजाइश नहीं होती है कि तमाम जिहात का अहाता कर सके इंसान और बिल इस्तिआब गुफ्तगू कर सके। किसी मर्द मोमिन मुस्लिम, मुस्लिम मोमिन का तमाम जिहाद का तमाम अहकाम और वाजिबात और फ़राइद और सुनन पे अमल करना, नमाज पढ़ना अब्दियत है, रोज़ा रखना अब्दियत है, हज करना अब्दियत है, जिहाद करना अब्दियत है। तो फिर अब्दियत और उबूदियत में क्या फ़र्क है, तवज्जो रखिएगा। अब ज़ाहिर ये हर डिक्शनरी में नहीं मिलेगा, हर किताब में नहीं मिलेगा, फ़िक्ह की किताबों में नहीं मिलेगा, फ़िक्ह का अपना दायरेकार है। फुकहा ने हमारी आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी की ज़रूरियात के अहकाम पर काम किया है, रोज़मर्रा के मुब्तला बे अहकाम, बस इबादात से लेकर मुआमलात तक रोज़मर्रा के मुब्तला बेह अहकाम, यानी ज़्यादातर निगाह ज़मीन पर रही और ज़मीनी ज़िंदगी पर आसमानी हकायक की तरफ तो निगाह उठी ही नहीं। वो एक दायरे बहस है, तो वहाँ नहीं मिलेगी ये तारीफ जो अर्ज़ कर रहा हूँ। बाज़ उरफ़ा ने क्या कहा कि अब्दियत ये है कि आप नमाज रोज़ा पढ़ें करें, हज अदा करें, जिहाद करें, ज़कात दें, खुम्स दें, ज़िंदगी में इबादात से मामलात तक आप अहकाम की पाबंदी करें, क़ुर्बतन इलल्लाह, इरादे बंदगी के साथ। उबूदियत क्या है फिर? उबूदियत ये है कि जब आप हक सुबहानहु व तआला के सामने खड़े हों, सिर्फ क़याम हालत क़याम सलात में नहीं, यानी मुस्तकिल आपकी, अब आपकी निस्बत खुदा से क्या हो, जितने सिफात हक सुबहानहु व तआला में हैं उसके अजदाद अपने अंदर तलाश करें। ये बयान उस बयान से कितना मुख्तलिफ है जिसमें कहा गया है तखल्लुकु बि अख्लाकिल्लाह, यानी अल्लाह के सिफात अपने अंदर पैदा करें। अगर वो रहमान है और रहीम है तो आप भी रहम से काम लें, अगर वो करीम है तो आप भी करम से काम लें, अगर वो अफू गफूर है तो आप भी अफू दरगुजर से काम लें अपनी ज़िंदगी में। ये सब अखलाक के उमूमी दुरूस में बताया जाता है ना। यहाँ कहा जा रहा उबूदियत से मुराद ये नहीं है, जो सिफात हक में है उसके अफदाद अपने अंदर तलाश करें, यानी वो आलिम है तो खुद को महज जाहिल समझें। वो कवि है तो खुद को ज़ईफ समझें, वो गनी है तो खुद को फकीर समझें। वाज़े हुई बात, जो सिफात हक के हैं अपने अंदर उसके अफदाद को तलाश करें, यह है उबूदियत।
اب آپ تصور فرمائیے کہ جو عام روایات میں اور دعاؤں میں علی جیسا حق کا بندہ روتا ہوا نظر آتا ہے, اے پروردگار میں جاہل ہوں, اے پروردگار میں خطا کار ہوں, اے پروردگار میں ضعیف ہوں, اے پروردگار میں فقیر ہوں, یہ عبودیت کی وہ بلند منزل ہے جو عام انسانوں کی سمجھ میں نہیں آ سکتی. اس سے کیا کوئی احتجاج کر سکتا ہے کہ علی خدا نخواستہ غیر معصوم تھے؟ وہ منزل الگ ہے. جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے. ایک صلوات پڑھ دیجئے محمد علی محمد. تو عبدیت کیا ہے؟ نماز پڑھیے, روزہ رکھیے, عبدیت ہے. عبودیت کیا ہے؟ اپنے اندر افداد کو کشف کیجئے, وہ ہے غنی علی الاطلاق, ہمیں فقیر علی الاطلاق. تو ہم اور آپ تو نہیں کر سکتے یہ, ہم تو ایک نشہ و سرور خودی میں مبتلا رہتے ہیں. حقیقی بے خودی جو شایان شان خدا ہے, وہ دیکھنا ہو تو مصطفیٰ میں دیکھیں, وہ دیکھنا ہو تو ابو تراب میں دیکھیں, وہ دیکھنا ہو تو علی ابن ابی طالب میں دیکھیں, جسے مصطفیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں شہر علم ہوں اور یہ شہر علم کا در ہے, اللہ کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو کہتا ہے پروردگار میں جاہل ہوں اور میں نے جہل میں بہت سی, نادانی میں بہت سی خطائیں کی. استغفراللہ, علی نے خطائیں کی ہیں. یہ مقام عبودیت ہے. اور جب انسان, جب عارف, جب عابد اس منزل تک پہنچ جائے, دیکھیں نا ایک نسبت ہے جو انسان کی ولی کی بندوں سے, تمام خلقت کے مقابلے میں علی اعلم ہیں, خدا کے دیے ہوئے علم سے اعلم ہیں, مگر یہ علی کا ادب بندگی ہے کہ حضور حق میں جاتے ہیں تو کہتے ہیں پروردگار علم تو سب تیرا ہے, میں جاہل ہوں. حق سبحانہ و تعالی کی دی ہوئی طاقت و قوت سے علی کائنات میں شجاع ترین فرد ہیں. علی کی شجاعت اور قوت کا کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا. لاکھوں مرحب و انتر اور عمر ابن عبد ود آئیں اور جائیں, مگر یہی علی ہیں جو محراب عبادت میں کھڑے ہوتے ہیں تو لرستے ہیں, ٹانگیں لرستی ہیں, قدم لرستے ہیں, آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں, داڑھی پکڑ کر تڑپ تڑپ کے کہتے ہیں پروردگار میں تیرا ضعیف بندہ ہوں. یہ عبودیت, یہ عبودیت. بس اب اس انداز سے گفتگو کرتا چلا جاؤں تو شاید یہ مجلس بہت جلد تمام اتمام تک نہ پہنچ پائے گی. پہلی منزل ہے عبدیت, دوسری عبودیت, تیسری منزل ہے عبودت. عبودت یہ ہے کہ انسان جب حق کے صفات کا ادراک کرے اور اپنے اندر اس کے افداد کا ادراک کر لے تو پھر مشاہدہ جمال صفات و ذات میں اس طرح غرق ہو جائے کہ فنا ہو جائے. یہ فنا کی منزل علی کی منزل ہے, یہ منزل علی کی منزل ہے. بہت سی باتیں رہ گئیں, بہت سے مطالب رہ گئے, مگر بس آج گفتگو کو سمیٹ لیتا ہوں. آپ سب اہل ولا ہیں, ایک فقرے میں تو طبیعتیں منقلب ہوں گی. یہ کہہ دینا کافی ہے کہ یہ سب گفتگو ہو رہی ہے ایمان کو تازہ کرنے کے لیے, ورنہ آج تو بس گریہ و ماتم کا روز ہے. آج تو علی کا سر مبارک زخمی ہے, فرق اقدس دو پارا ہے. کل میں نے عرض کیا تھا کہ جب مسجد کوفہ میں 19 ماہ مبارک رمضان کی سحر امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا سر مبارک شگافتہ ہوا ہے تو آپ کی زبان مبارک سے نکلا فزت و رب الکعبہ, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا, رب کعبہ کی قسم میں کامیاب ہو گیا. اور اس کے بعد جب لوگوں نے دیکھا
कि आका का सर मुबारक ज़ख्मी है, एक शोर बरपा हुआ पूरे कूफे में, घर घर से वो शोर आहो नाला बुलंद था कि तारीख़ में बेनज़ीर है। मुअर्रिखीन ने लिखा है, अरबाब मकातिल ही ने नहीं लिखा है, मुअर्रिखीन ने भी लिखा है, और मकातिल ख़ुद तारीख़ का हिस्सा हैं। रिवायात में उस वक्त भी वो वक्त था कि जब सियाह आंधी चली है और ज़मीन को जलजला आया है, एक खौफनाक फ़ज़ा थी, हैबतनाक फ़ज़ा, और जिब्राइल की आवाज़ गूंज रही थी, तहद्दमत वल्लाही अरकानुल हुदा, हिदायत के अरकान मुनहदिम हो गए। इमाम हसन अलैहि सलाम तशरीफ़ लाए और आका के बाबा के हुक्म से नमाज पढ़ाई है। क्या क़यामत की नमाज है वो, क्या क़यामत की नमाज है, क्या क़यामत की नमाज है। और नमाज़ पढ़ाने के बाद सर मुबारक अमीरुल मोमिनीन को अपने जानों पे रखा और कुछ देर तक मस्जिद में बैठे रहे। तसव्वुर कर लीजिए, मस्जिद कूफा है,